नुनू पकड़ ससुर को, जाने नहीं देंगे इनको। अरे तू रुक, भाग भाग नुनू भाग। नहीं नहीं आप जाओ भाई साहब, हम लोग बस मॉर्निंग वॉक कर रहे थे। ससुरा भाग कहाँ रहा, रुक तो जरा, अभी अरे भाई साहब हम तो कह रहे थे धीरे चला, आप सुन ही नहीं। अरे भाई हमको भी पिज्जा खाना है, थोड़ा तो दे जरा। ये पकड़ ससुरा को। आज इसका कच्चा फाड़ देंगे, चक्कर लगा चलता है ससुरा। बच गया ससुरा, दिखना नहीं यहाँ दोबारा। कुत्ता अब पीछा क्यों नहीं करता? आज वो हमारा कुतिया के साथ डेट है, उसके लिए हम पहले से ही लेट है। बाद में मिलते हैं भाई। भाई लोग इसका काम तमाम कर देना है, उधर तक है। चला एकदम थोड़ी भाई साहब।